हेलो, नमस्कार दोस्तों। आज हम लोग गौरव टाइपिंग सेंटर शाहगंज प्रोफेसर कॉलोनी में हैं। यहाँ पे देखिए हम लोग आज टेस्ट के लिए हम न्यू बैच दिए हैं, जिसमें केवीएस का है और डीआरडीओ है, एलडीसी है और आपका सीआरपीएफ का बैच हम दिए हैं 1 मई 2023 से। इसका टाइमिंग आपको 1 आवर डेली टेस्ट चलेगा। उसमें आपको 4 टेस्ट डेली होगा। उसमें आपको सारा इंस्ट्रक्शन आपको दिया जाएगा, सारा चीज़ आपको उसमें बताया जाएगा। एग्ज़ाम को फॉलो, जिस तरह से आपका एग्ज़ाम जो टेस्ट होता है सेम आपको उसी तरह से आपको क्लास आवर यहाँ पे डेली आपका टेस्ट चलेगा।